सुबह के 10 बज गए और मैडम अभी भी बेड में चिपकी हुई है। अलार्म बजा तो बोला बंद कर यार, कल से जिम पक्का। नींद में ही चली गई टॉयलेट। हाथ में न्यूज़पेपर लेकिन उल्टा। क्या क्लासी एंट्री है, फुल वीआईपी वाइब्स। टूथपेस्ट से ज्यादा फोम मुंह पे लगा लिया और टूथब्रश देख के लग रहा था दुश्मन है कोई। पूरा बाथरूम बबल पार्टी बन गया। नहाना मतलब सुनामी। तब में रबर डकी के साथ फुल ऑन स्प्लैशिंग और एक अच्छी वाली अच्छू भी मिल रही बोनस में। अब आई रनवे मोमेंट। सनग्लासेस पहने, टॉवल को केप बना के निकली जैसे टोनी स्टार्क की छोटी बहन हो।